गुड मॉर्निंग दोस्तों, क्या हाल है तुम्हारे? भाई 5 बज रहे, नींद नहीं खुल रही बिल्कुल भी। कॉफ़ी पी है इतनी स्ट्रॉन्ग तुम्हारा में, बिना चीनी की, कड़वी घूट बिल्कुल। 5 बज रहे हैं और अब पहुंचना है फटाफट लाजपत नगर। तैयार हो रहे जल्दी से, मिलते हैं आपके पास सीधा बाइक पे। भाई मोती नगर वाला गुरुद्वारा पार कर लिया है। लाजपत नगर हमारा फ्लैग ऑफ पॉइंट है जहाँ पर पहुँच रहे हैं। DRER ग्रुप के साथ हम राइड कर रहे हैं, दिल्ली रॉयल एनफील्ड राइडर्स। और भाई टू बी ऑनेस्ट हम बहुत लेट चल रहे हैं। जिस टाइम पे फ्लैग ऑफ होना था वो टाइम हो चुका है और अभी तो हम रास्ते में हमारे को अप्रॉक्सीमेटली 10 मिनट और लगेंगे वहाँ पहुँचने में। वहाँ पे पूरा ग्रुप हमारी वेट कर रहा है, लाइव लोकेशन आ चुकी है हमारे पास। तो फटाफट पहुँचते हैं गाइज, मिलते हैं वहाँ पे सीधा। भाई हमारे साथ हो गया इकट्ठा, हम पहुँच गए थे लाजपत नगर भारत पंप पर। हम 5 मिनट लेट हो गए और ग्रुप का फ्लैग ऑफ हो गया। वहाँ पे पूरा ग्रुप हमारी वेट कर रहा है। ठीक है भाई, ठीक है, हो जाता कभी कभार, हंसने की ज़रूरत नहीं है। तो देखते हैं हम डेस्टिनेशन से पहले उनको कवर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, कोशिश है कर लें। डेस्टिनेशन हमारी पंचगांव मानेसर, यहाँ से अप्रॉक्सीमेटली 1 घंटे का रास्ता है, तो उससे पहले तो हम कवर कर ही लेंगे। तो मिलते हैं सीधा ग्रुप के साथ। देखो गाइस, से 5 मिनट के अंदर हमने ग्रुप का कवर पकड़ लिया। बच के भाग थोड़ी पाएंगे, ग्रुप हमारे साथ ही जाना पड़ेगा इनको भी। तो ठीक है, अब आगे राइड करते हैं। बहुत बढ़िया लाइनअप है। आगे चल रही है हमारे साथ एक इंटरसेप्टर, उसके आगे भी इंटरसेप्टर, थंडरबर्ड, क्लासिक। बहुत बढ़िया लाइनअप है। ये पाजी हमारे घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही हमें मिल गए सारे। अब इनके साथ लाइनअप में रिलैक्सिंग राइड, ये एंजॉयमेंट वाली राइड होती है, बिल्कुल सूदिंग। कोई ओवर स्पीडिंग नहीं, कोई कुछ नहीं, आराम से अपना ग्रुप में एक फॉर्मेशन की तरह। क्योंकि पता है लोगों का क्या परसेप्शन होता है कि अगर आपने गियर्स पहन रखे हैं और सारा स्पोर्ट हेलमेट पहन रखा है, अच्छी क्वालिटी का सब चीज़ पहन के, तो आपको समझते हैं एक रेसर। वो आपको एक राइडर से ज़्यादा एक रेसर समझते हैं, पता है। तो ये एक रियलिटी है जो मैं सब में एक सोशल अवेयरनेस फैलाना चाहता हूँ कि ये हम यार फॉर्मेशन से चलते, राइडर से ज़्यादा तरीके से कोई नहीं चलता। क्योंकि हम हैं बाइक पे, ये बहुत एक रिस्की व्हीकल है। क्योंकि बड़े बड़े ट्रक चलते, गाड़ियाँ चलती है, तो थोड़ी सी भी कुछ ऊंची नीच हो गई तो हमारे ऊपर बहुत बड़ा एक फैक्टर आ जाता है। ठीक है, तो हर चीज़ समझ के हमारे को एक लाइनअप में चलना पड़ता है। इसलिए लीडर भी होता है, लास्ट में टेल भी होता है, जो सारा ट्रैफिक मैनेज करते हैं। तब बहुत सिस्टम से तरीके से चलते, सही स्पीड लिमिट में चलते हैं और अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच के एंजॉय करते हैं। ब्रदरहुड है हमारा। तो यही एक अवेयरनेस देना चाहता था मैं आपको। अब मिलते हैं हाईवे पे।
बच्चे उसमें से निकल के देख रहे हैं। रिएक्शन बहुत सही मिलता है भाई, पूरा जो काफिला चलता है ना, समझ रहे हो, तो रिएक्शन बहुत अच्छे मिलते हैं। बहुत अच्छा लगता है कि कई बंदे अप्रिशिएट करते हैं और मतलब एक्साइटमेंट से, खुशी से देखते हैं ग्रुप का चलते हुए। तो सारी ना जो उठने की मेहनत होती है ना, जैसा लगता है अरे यार 4 बजे उठना है, 3:30 बजे उठना है, यहाँ जाना वहाँ जाना है, 300 किलोमीटर राइड करना है, तो सब कुछ ना वर्थ लगता है। जो हैप्पीनेस होती है ना, हमारी खुद की हैप्पीनेस, दूसरों को हमें देखते हुए की हैप्पीनेस, मतलब यार इट इज़ अ रिवॉर्ड फॉर अस, समझ रहे हो। तो कीप सपोर्टिंग, कीप अप्रिशिएटिंग। और अभी एक भाई सामने भाई जा रहा है, उनकी कॉन्टिनेंटल है 650 सीसी, बहुत ही प्यारा कलर स्कीम है आरी का, वो अभी दिखाता हूँ आपको। जो वाइट और ब्लू के कलर स्कीम है ना यार, बहुत ही सुंदर है, बहुत प्रिटी। जिसकी कैफे रेसर में जो ये लुक है, कलर स्कीम है, इट्स जस्ट अमेजिंग। हम पहुंच गए गाइस पंचगांव मानेसर। बहुत ही सूदिंग राइड थी भाई, बहुत दिनों बाद ऐसे ग्रुप में राइड करी है, मज़ा आ गया। इतने सारे बाइकर्स, इतना सारा एड्रेनलिन रश, मैं पता है वाइब्स वही शेयर करते हो ना तुम, सब में सेम वाइब चल रही होती है। अप्रॉक्सीमेटली 20 बाइक्स हैं हमारे ग्रुप में अभी रनिंग, जो आज का कॉन्वॉय चल रहा है। और ये आ चुका है पंचगांव, प्राउडली देसी, नाइस। तो हम अपनी बाइक्स सेफली पार्क कर देंगे यहाँ पे, और फिर एक बार आपको दिखाएंगे लाइनअप आज के पूरे कॉन्वॉय का। और देखो गाइस कितने सारे बाइकर्स ऑलरेडी आए हुए हैं, आपका लाइनअप दिखाते हैं। ये बार बाइक पार्क करके ब्लू GS 1250 R, निंजा 1000 और एक बनाली। निंजा और बनाली तो भाई निकल गए, क्या आवाज़ है यार इनलाइन 4 की। और ये देखो लाइनअप, कॉन्टिनेंटल, मीटियोर, क्लासिक, सैंडस्टॉर्म, ZX10R, न्यू फेस, बूसा, हार्ली, आरी, जावा, एक्सपल्स, जावा। आपको दिखाते हैं सारा लाइनअप दूसरे कैमरा से। ये देखो S1000 RR, ऑस्ट्रियन रेसिंग का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ है इसमें, क्लेम टू बी इंडियाज लाउडेस्ट सुपर बाइक। ओह माय गॉड, कानों के पर्दे फट गए। इतनी लाउडेस्ट S1000 RR मैंने नहीं सुनी आज तक। ऑस्ट्रियन रेसिंग का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ था, मतलब इतनी लाउड कि भाई अभी भी ना कानों में से घंटियाँ बज रही है। टू हॉट टू हैंडल भाई, क्या लाइनअप है। द कावासाकी ZX10R ओल्ड वर्जन, न्यू वर्जन, हायाबुसा Gen 3, जिक्सर, हार्ली, बेनेली, S1000 RR, GS, मतलब भाई ऑल टॉप ऑफ द लाइन। मतलब देखो लाइनअप देखो एक बार। ऑसम यार, ऑसम लाइनअप, ऑसम।
बड़े बाउल के अंदर से निकाला, पूरा देखा होगा भी आपने सिनेमैटिक वीडियो के अंदर। एक बंदा इसको नहीं खा सकता भाई, अगर खा लिया ना तो घर जाने तक नहीं रुक पाओगे, 10 बार वॉशरूम के ब्रेक लेने पड़ेंगे। ये लगा लो पूरे मेरे हाथ के साइज़ का, ये मैं दोनों हाथों से उठा पाऊँगा इसको। तो टेस्ट करते हैं इसको। यहाँ का बहुत नाम सुना था पहले, बहुत फेमस है इधर का गुलाब जामुन है। इसका नाम है सरपंच गोला जामुन, और लिटरली सरपंच के साइज़ का ही है। तो गाइस निकल गए हम पंचगांव से वापस अपनी धरनों पे, अपने ब्लैक बुल पे। अब बहुत बढ़िया खाना था, बहुत बढ़िया राइड थी। ग्रुप हमारा निकल चुका है, हम आपके लिए प्रीमियम कंटेंट तैयार करने के लिए रुक गए थे पीछे। ग्रुप तो मेरे ख्याल से अब तक अपने घर पे पहुंच चुके होंगे। तो बहुत बढ़िया राइड थी। अभी तक अब गर्मी हो चुकी है बहुत ज़्यादा, ठीक है, पर पता है मज़ा आ रहा है सब चीज़ का। एक आगे प्लानिंग कर रहे हैं कुछ बड़ी चीज़ की, कुछ ही दिन में आपको भी पता चल जाएगा सारे बारे में, सारी डिटेल शेयर कर देंगे एक बार फाइनल हो जाए, कंफर्म हो जाए। तो उसके लिए भी अब तैयारियां शुरू कर ली हैं, ठीक है। लॉन्ग राइड है, काफ़ी लॉन्ग राइड है, बहुत बढ़िया एडवेंचर आपको दिखने को मिलेगा। तो सोचा फर्स्ट लोग आज यही शो करें, जिसके अंदर अपना तैयारियाँ शुरू कर रहे हैं हम बड़ी राइड के लिए। और देखो कितना बढ़िया रास्ता है, मानेसर एक्सप्रेसवे है ये। और बलिनो वाला भाई हमारा यहाँ पे फ्री मेकअप देते हुए, मतलब पूरी ऑफ रोड वाली फील आ रही है यहाँ तो। ये देखो तूफान उठ रहा है, तूफान भाई साहब, तूफान उठ रहा है। तो गाइस क्या कहते हो, लेंथ क्या रहनी चाहिए हमारे को ब्लॉग की? 5 से 7 मिनट, 10 से 12 मिनट, या 18 से 20 मिनट। मुझे लगता है 8 से 10 मिनट ठीक रहेगा। ठीक, आज का ये राइड ब्लॉग तो हो गया। अब इसके बाद हम जा रहे हैं NS1 गुड़गांव, जो हम जैसे बाइक एंथुसियास्ट के लिए, मतलब जैसे बच्चा होता है ना, टॉय शॉप होती है उसके लिए, कि जाके बहुत सारे खिलौने। तो हमारे लिए बाइकों का बिग बॉय टॉय शॉप है, BBT है, बाइकों का BBT है। तो क्या कहते हो, उसको सेकंड पार्ट में दिखाया जाए। राइड का एक व्लॉग हो गया, अब सेकंड पार्ट में कवर करेंगे NS1 को।